सो हे गाइस, वेलकम बैक योर जी के इलेक्ट्रिकल चैनल। तो जैसे कि मैंने पहली वीडियो में दिखाया था कि मतलब रिपेयर करके गया, सीधा सीधा पता लग गया था कि इसमें क्या दिक्कत है। मॉसफेट तो हमें अभी मिल नहीं पाए हैं, लेकिन इसका एक चैनल बिल्कुल ओके है। तो इन दोनों को मैं निकाल के जब इसको चलाता हूँ तो देखता हूँ क्या वायर हीटिंग वाली प्रॉब्लम मेरी सोल्व हुई है या नहीं हुई है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक कमेंट सब्सक्राइब जरूर करें और प्रेस द बेल आइकन, ताकि ऐसी ऐसी वीडियो हम आपके लिए लाते रहें। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। और इसको निकालने के लिए चैनल पर नए तो चैनल को लाइक कमेंट सब्सक्राइब करें, और आपका टाइम वेस्ट ना हो इसलिए वीडियो को जल्दी जल्दी करते हैं। तो इसको निकाल लेते हैं। सबसे पहले अपनी वायर वगैरह खोल लेते हैं, इसके बाद इसको निकालेंगे। जो दो मॉसफेट हमने पहले वाली वीडियो में ख़राब दिखाए थे कि ये ख़राब है, बहुत ज़्यादा हीटिंग हो रहा है, उनको निकालने के बाद और फिर इसको हम चलाते हैं और देखते हैं कि क्या रिजल्ट मिलता है। और ये नोब वगैरह सब नहीं डाल देंगे हम, बट उससे पहले इसको बेसिकली सा चला के देख लेते हैं। इसके देख सकते हो दोस्तों, जो मैंने इसके दोनों मॉसफेट अभी निकाल लिए हैं। और प्लस माइनस की जो वायर लगाने से पहले देख लेना कि प्रिंट आपस में मिल रहा है। अगर ये मिल रहे होंगे ना दोस्तों, तो आपकी प्लेट की पूरी स्ट्रेचिंग हो सकती है। तो पीछे से दिखा दो ये सेक्शन, ये देखो, ये पूरा का पूरा सेक्शन इन्वर्टर वाला है। यहाँ तक ये पूरा का पूरा सेक्शन इन्वर्टर सर्किट है। तो इधर का ये पूरा सेक्शन इन्वर्टर का है। ये सेक्शन हमारा एम्पलीफायर का है। ये इसका फ्रिक्वेंसी वगैरह सेट करने का सेक्शन है। कुछ भी नहीं है इसमें। अगर कोई भी चीज़ आपको रिपेयर करनी हो ना, तो उसको सेक्शन वाइज बांट दो। और जो ये वाले लगे हुए हैं ना दोस्तों, ये इसके ड्राइवर्स हैं, जो कि इसके ड्राइव करने का काम करते हैं। ये दो ड्राइवर्स हैं, और ये वाला इस बोर्ड इस सेक्शन के लिए लगा हुआ है। तो ये देख सकते हो। तो अभी हम इसको माइनस वायर मैंने लगा दी है और प्लस लगाता हूँ और देखता हूँ क्या जो पहली वीडियो में इसकी हीटिंग की प्रॉब्लम थी, क्या वो अब भी होती है या नहीं। जी नहीं। तो इसकी हीटिंग की प्रॉब्लम बिल्कुल सोल्व हो चुकी है। मैंने पहले वीडियो में कहा था कि इसको चेंज कर देंगे और हमारा काम बन जाएगा। तो ये देखिए, हमारा काम बन चुका है। लेकिन जो मैंने इस चैनल में ये लगाया है ना, ये इसी चैनल का है जो मैंने निकाल दिया। तो इसको मैं इसका चैनल चेंज करता हूँ और फिर मैं इसकी हमिंग वगैरह की साउंड आपको सुनाता हूँ अच्छे से कि क्या साउंड आ रही है या नहीं आ रही। अगर हमिंग वगैरह की साउंड आ जाएगी तो मैं इसमें एक ब्लूटूथ मॉड्यूल लगा के और इसकी साउंड टेस्ट कराने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि साउंड क्वालिटी वगैरह भी ख़राब होगी। उसका कारण यही है कि अभी इसके जो नोब वगैरह हैं, ये सब बहुत पुरानी हो चुकी हैं और इनमें रस्टिंग और डस्टिंग हो चुकी है। तो थोड़ी सी दिक्कत होगी, बट कोई बात नहीं, कोशिश हम इसमें करेंगे। और एक बार और दोस्तों, अगर चैनल पर नए तो चैनल को लाइक कमेंट जरूर करें, क्योंकि हमें ज़रूरत है आपके सपोर्ट की, और सपोर्ट ज़रूरी होना चाहिए, तभी हम आगे कुछ कर पाएंगे। तो ये देखिए, इसमें लाइट आ चुकी है। अब मैं ऑडियो
इधर ही लगा लेता हूँ। और इसकी जो वायर हीटिंग की प्रॉब्लम थी ना, वो इस दोनों मॉसफेट की वजह से ही हो रही थी, जो कि बिल्कुल सही हो चुकी है। तो ये बीच वाले दोनों कॉमन है, लेफ़्ट राइट के लिए सिर्फ इधर इधर का वायर हमको चेंज करना होगा और हमारा काम हो जाएगा। तो मज़ा आ गया दोस्तों, हमिंग देख सकते हो आप, ये देखें, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। अब मैं इसमें एक ब्लूटूथ मॉड्यूल लगा के और आपको चला के दिखाता हूँ। ये ब्लूटूथ मॉड्यूल लगा हुआ है और इसको मैं फ़िलहाल के लिए सिर्फ आपको चेक कराने के लिए चार्जर से इसको प्लस माइनस दे देता हूँ। और अब अगर ये चालू होगा तो ब्लूटूथ मॉड्यूल ऑन होने की आवाज़ आपको आएगी। तो ये लाइट दे दी मैंने, ये देखिए। तो हमें ही नहीं आ रही दोस्तों। तो मैं इसकी मेन पे ही ऑडियो इनपुट कर देता हूँ, ताकि यहाँ से ऑडियो नहीं आ पा रही। तो इसकी मेन पे ही ऑडियो मैं लगाता हूँ और फिर मैं इसकी साउंड चेक कराता हूँ दोस्तों। तो पहले मैं इसकी मेन पे ही इसकी ऑडियो लगा लेता हूँ यहाँ से हटा के, क्योंकि इनमें तो बहुत ज़्यादा प्रिंट गले हुए होने की दिक्कत लग रही है मेरे को। तो मैं इसकी जो मेन है ना, सीधा यहीं पे ऑडियो इनपुट कर लेता हूँ और फिर मैं आपको दिखाता हूँ। तो इसकी मेन कौन कौन सी है उसको भी ढूंढना पड़ेगा यहाँ, इसमें मेन कौन कौन सी है, क्योंकि बहुत पुराना हो चुका है, गल चुका है, लगभग गला गला हो रहा है। ये बहुत ही ज़्यादा हालत ख़राब है इसकी। तो अभी मैंने डायरेक्ट वॉल्यूम पे इसके लगा लिया है और इसको मैं इस तरीके से घुमा लेता हूँ। बस हल्की सी साउंड टेस्ट कराऊंगा, क्योंकि हीट सिंक से कनेक्ट नहीं है तो दिक्कत हो जाती है। हीट सिंक कनेक्ट होने से वैसे इतना लोड नहीं दूंगा मैं इसके ऊपर कि दिक्कत हो। तो कर लेता हूँ लाइट ऑन और ये देखिए प्रोटेक्ट मोड आ गया और अब मैं ये लगा देता हूँ। तो दोस्तों मज़ा आ चुका है, ब्लूटूथ हो गया कनेक्ट और इसकी आवाज़ साउंड टेस्ट बहुत जल्द इसके साथ आएगी। और अभी इसकी साउंड टेस्ट करके दिखाता हूँ। तो ये मतलब 3,3500 का आइटम है, जो कि मैंने 250 रुपये में चोर मार्केट से लिया था और इसको मैं रिपेयर कर चुका हूँ और इसके दोनों ही चैनल चल जाएंगे। अब बस ये ला के लगाना है। तो चलिए फिर इसकी साउंड टेस्ट कराते हैं। तो सभी वायरिंग वगैरह मैंने रात ही दिखा दी थी और जो इसके मॉसफेट थे जो गड़बड़ी थी वो निकाल दी थी। तो अभी ब्लूटूथ ये आपको दिख रहा होगा कनेक्ट कर दिया है और इसको अभी चार्जर की वजह से सिर्फ लाइट दे रहे हैं। तो अपने फ़ोन से कैंसिस का गाना चला के इसका गाना चलाएंगे ताकि हमको कोई कॉपीराइट का इशू ना हो। तो इसकी साउंड चेक करा देते हैं क्या समझता है। वैसे इसकी साउंड काफ़ी अच्छी होगी कि मोस्ट पॉपुलर कार एम्पलीफायर में इसका नाम आता है V12 का, जो कि सबसे ज़्यादा बिकने वाले एम्पलीफायर्स में होता है। मतलब एक 3-4 एम्पलीफायर हैं जो उनके अंदर ये भी आता है, जो कि बहुत ही ज़्यादा बिकते हैं। तो इसमें गड़बड़ी हो रहा है, ये वाली रेजिस्टेंस गर्म हो रही है बहुत ज़्यादा और ये ऐसे क्यों हो रहा है इसको देखेंगे आगे। लेकिन अभी हमारा चैनल ओके है तो गाना चला देता हूँ।
लगी हो तो वीडियो को लाइक कमेंट सब्सक्राइब जरूर करें और हमेशा की तरह अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। और हमारे चैनल को सपोर्ट करें, सब्सक्राइब करें, क्योंकि उनका कोई भी पैसा कोई भी चार्ज नहीं लगता। तो अगर इसमें कुछ और गड़बड़ हुई होती तो वो भी मैं आपको दिखाता, बट अभी इसमें कोई गड़बड़ी नहीं है। एक गड़बड़ी और दिखाई दे रही है, ये दोनों रेजिस्टेंस गर्म बहुत ज़्यादा हो रही है और ऐसा क्यों हो रहा है उसको भी चेक करेंगे। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। तो हमेशा की तरह तक देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।